अस्सलाम वालेकुम दोस्तों मेरा नाम माजिद है और आप सब कैसे हैं दोस्तों। अगर आप गेमर हो या फिर गेमिंग खेलने का शौक़ रखते हो और आपके पास मैकेनिकल कीबोर्ड नहीं तो समझ लीजिए कि अभी तक आपने गेमिंग का मज़ा ही नहीं लिया। और आज की वीडियो में हम बजट मैकेनिकल कीबोर्ड का रिव्यू और अनबॉक्सिंग करेंगे और एंड में आपको बताऊंगा कि आप कहां से ये कीबोर्ड सस्ते रेट में खरीद सकते हैं। अनबॉक्सिंग शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए। देखिए बॉक्स कुछ इस शेप में है और बॉक्स पर हाईलाइटेड फीचर मेंशन हैं। बैक पे भी इसकी स्पेक्स लिखे हुए हैं। और अगर कीबोर्ड के नाम की बात करें तो ये मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड है GK100 जो कि HP का आता है। बॉक्स के अंदर आपको एक कीबोर्ड, कुछ आपको यूज़र मैनुअल देखने को मिलेंगे और एक की पुलर। बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो कीबोर्ड प्लास्टिक मटेरियल से बना हुआ है और प्लास्टिक भी काफ़ी सॉलिड है। कीबोर्ड के पीछे आपको एंगल एडजस्टमेंट भी देखने को मिलते हैं, साथ में आपको रबर्स भी देखने को मिलते हैं जो कि बेटर ग्रिप प्रोवाइड करता है। अब कीबोर्ड की ज़रा बात करें तो ये कीबोर्ड ब्लू कीज़ के साथ आता है और ये एक फुल साइज़ कीबोर्ड है जिसमें आपको 104 बटन्स देखने को मिलेंगे। कंपनी का दावा है कि ये 50 मिलियन की स्टॉक तक सेटिस्फाइड है, यानी लॉन्ग लाइफ चलने वाला है। सबसे मज़े की बात जो मुझे पसंद आई इस कीबोर्ड की RGB लाइट्स को आप फुली कंट्रोल कर सकते हो, यानी इसकी ब्राइटनेस को कंट्रोल कर सकते हो, इसकी मोशन को कंट्रोल कर सकते हो और साथ में साथ इसकी जो इफ़ेक्ट्स हैं उन सबको भी कंट्रोल कर सकते हो। इसकी मतलब आप RGB के साथ बहुत कुछ कर सकते हो, जैसे चाहो आप उस तरह से इसको यूज़ करो। लाइटनेस और सब कुछ यहाँ पे आपको हल्की हल्की लाइट फील हो रही होगी। यहाँ से आप मोशन इफेक्ट कर सकते हो, यहाँ से ब्राइटनेस, यहाँ से आप इसके इफेक्ट चेंज कर सकते हो कि जब आप क्लिक करें तो उस टाइम हो जाएं। ये कीबोर्ड उन सब के लिए बेहतरीन है जो गेमिंग करते हैं या कोडिंग करते हैं या फिर एडिटिंग का काम करते हैं। अभी आप सिर्फ कीबोर्ड की कीज़ की साउंड को फील करें। ये कीबोर्ड मार्केट में आपको 7000 से लेकर 8000 तक मिलता है, लेकिन अगर आप इसे परचेज़ करना चाहते हैं तो आपको सिर्फ 5500 में मिल सकता है, वो भी फ्री डिलीवरी के साथ ऑल ओवर पाकिस्तान में। डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप नंबर और परचेज़ लिंक मौजूद है, आप वहां से ट्रस्ट करके कीबोर्ड परचेज़ कर सकते हैं और पहले 5 बायर्स को 500 रुपये का डिस्काउंट भी मिलेगा। बस मेरे चैनल का नाम लेकर डिस्काउंट क्लेम करें। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक करो और ऐसी ऑफर्स और रिव्यूज़ के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मैं आपसे मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।